बदल निकलना दिए। हाँ दोनों बताया है बे। आसान काम है, जब तक पुल तो तुरंत बदल जाएगा। बढ़िया दे बैठा कस्टमर लेके जाए बैठा रहने दे, हमें क्या हुआ ये ना है। ये इसको एक गता बदलने के लिए क्या क्या खोलना पड़ रहा है। ये दोनों साइड के गत्ता बदला के जाएगा। इंजन कवर बनने वाला है। तो खोल दिया हूँ। आ गया, धो के देखा उसको, किरक हो गया था, हल्का चिटिक गया था। ये वजह बैठा मत ये माधुन लगा के बैठा हूँ। चेक कर दिया, इसमें लॉक है। हाँ लॉक है, लॉक लगा देना। लग गया। चलो हाँ चल। गत्ता ला